हेलो मिस्टर पुष्कर जी, आपके किसी खास दोस्त ने दिल से याद किए हैं आपको। पुष्कर भाई, आपका फ़ोन का घंटी बहुत अधिक देर से बज रहा है। हेलो मिस्टर पुष्कर, योर फोन इज रिंगिंग वेरी लेट, प्लीज पिक अप द कॉल। आपका फ़ोन का घंटी बार बार बज रहा है मिस्टर पुष्कर। प्लीज़ जल्दी से अपना फ़ोन का ग्रीन बटन दबाकर फ़ोन उठाइए, नहीं तो फ़ोन कट जाएगा जी। प्लीज़ पिक अप द कॉल।